करवट बदल ले तो करवट नहीं बदल पाते। नीचे उठ के बैठ जाते। नीचे बैठो। बैठ के बैठो बैठो। ये बात है खड़ा। ठीक है पीछे झुके देते हैं आप। बस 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 गिर मत जाना। अब आप एक बार बैठ के देखें। नीचे नीचे बैठो धीरे से बैठो आराम से। पहले नहीं बैठ पाते थे ना, बैठ पाते ना। आलती पालती मार देखो मार ली इधर। ज़्यादा तकलीफ तो नहीं है। तो तकलीफ अब मामूली है, हो जाएगी है ना, साइड का है तो धीरे धीरे। अब बैठ खड़े हो जाओ धीरे से। अब चलने में करने में कोई परेशानी तो नहीं है, झुकने में हिलने में है ना। अब आराम है आपको, ठीक है ना। खुद से एक